नमस्कार, मैं पेन बाजपेयी अपने YouTube चैनल मैथिक पेन बाजपेयी पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज की इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। जी हां, फाइनली आप लोगों की ये ई बुक जो है वो बन के रेडी हो गई है। बहुत से बच्चों को इंतजार था कि सर ये ई बुक कब आएगी, कैसे इसे हम परचेज कर सकते हैं। तो फाइनली आज इन सभी पॉइंट्स पे हम लोग डिस्कशन करेंगे, क्योंकि मैंने आप सभी से वादा किया था कि जब मैं 100% सेटिस्फाई हो जाऊंगा तभी मैं ये ई बुक आपके सामने रखूंगा। और आज वो टाइम आ चुका है जब हमें पूरा भरोसा है कि अब अगर कोई भी स्टूडेंट इसे परचेज करेगा तो एसएससी CHSL 2018 की अगर वो टाइपिंग देने जाता है तो मैं भरोसा दिला सकता हूं कि वो 100% अपना बेस्ट दे के आएगा और उसका 100% रिजल्ट आएगा। क्योंकि यहाँ पे हमने बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ों का ध्यान रखा है, क्योंकि हमने महसूस किया है अपने एक्सपीरियंस के आधार पे कि मार्केट में कोई भी ऐसी बुक नहीं है जो कि हमारी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी प्रैक्टिस करा सके। सबसे बड़ा रीजन यही है कि मार्केट में कोई भी ऐसी बुक नहीं है जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी प्रैक्टिस करा सके। सारे उसमें प्रीवियस पैसेज हों, उस पर ढेर सारी एक्सरसाइज हो, स्पीड को कैसे बूस्ट कर सकते हैं, वो सारी चीजें हों। तो यहाँ पे आपको क्या क्या चीजें मिलने वाली हैं उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि इसके पेमेंट का मेथड क्या है और कैसे आप इसे ले सकते हैं। इतना मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जो भी बच्चा इसे परचेज करेगा उसे 100% इसका फायदा होगा, क्योंकि इतनी मेहनत मैंने की हुई है। तभी मैंने इसको इतना लेट करने के पीछे भी रीजन यही है कि मैं नहीं चाहता था कि कोई भी चीज मैं आपको आधी अधूरी दे दूं। तो जब मैंने पूरा इस पर रिसर्च कर लिया कंप्लीट, जब मुझे लगा कि हाँ अब ये ई बुक जो है वो आप लोगों के बीच में आनी चाहिए, तभी मैं इसको आपके सामने रख रहा हूँ। तो इसकी क्या क्या खासियत है? सबसे पहली खासियत क्या है कि यहाँ पे जो टाइपिंग की सीक्रेट टिप्स हैं वो आपके लिए शेयर की गई हैं कि कौन कौन सी ऐसी टिप्स है जिनको आपको फॉलो करना है, जिससे कि आपकी टाइपिंग स्पीड जो है वो और ज़्यादा इंक्रीज होगी, और एक राइट वे क्या होता है टाइपिंग करने का। दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि एग्जाम हॉल में जो मेरा प्रीवियस ईयर का एक्सपीरियंस है, जो मैंने एग्जाम हॉल में महसूस किया कि बच्चों को ये गलतियां करते हैं वो लोग, ये कॉमन गलतियां हैं जो वहां पे हो जाती हैं क्योंकि वहां पे दिमाग काम नहीं करता। तो ये सीक्रेट चीजें मैंने आपको बताई हैं, सीक्रेट बातें यहाँ पे बताई हैं कि कौन कौन सी आपको चीजों का ध्यान रखना है। तो इसका एक कॉलम आपको दिया हुआ है, पूरा एक हमने पेज रखा हुआ है जहां पे हमने ये सारी चीजें डिस्कस की हुई है। फिर इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है वो आपको मैं समझाता हूं। इसकी सबसे खास बात क्या है ई बुक की कि यहाँ पे आपको सारे के सारे प्रीवियस पैसेज भी मैंने आपको दिए हुए हैं, जो CHSL वाले हैं और जो CGL वाले हैं, वो सारे यहाँ पे आपको प्रीवियस पैसेज मिलेंगे जो अभी तक टाइपिंग में दिए गए हैं। तो यहाँ पे मैंने ये कंप्लीट आपको CHSL और CGL वाले पैसेज दिए हैं। उसके अलावा मैंने 40 आपको प्रैक्टिस पैसेज दिए हुए हैं, जो कि आपके जो पैसेज वहां पे पूछा जाता है उसी पे बेस्ड आपके ये 40 प्रैक्टिस पैसेज हैं। जो जो खुराफात SSC करता है, जैसे कि 2 वर्ड आपके कॉमन है, 3 वर्ड कॉमन है, पूरी लाइन कॉमन है, इस पे रिलेटेड मैंने आपको 40 प्रैक्टिस पैसेज दिए हुए हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसमें हमने फॉन्ट भी वही यूज़ किया है जो SSC यूज़ करता है। तो ये 40 आपको प्रैक्टिस पैसेज मिलेंगे। उसके अलावा हमने 5 यहाँ पे आपकी टाइपिंग स्पीड कैसे बूस्ट हो सकती है, कैसे बढ़ सकती है, उस पे हमने आपको 12 टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए पैसेज दिए हुए हैं। और ये जो 12 पैसेज हैं ये कहीं ना कहीं स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम में जहाँ पे टाइपिंग होता है उनके ही टाइपिंग पैसेज हैं। तो यहाँ से आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा बूस्ट होगी। तो इस कंटेंट को मैं सभी स्टूडेंट को राय देता हूं कि इस कंटेंट को आपको बार बार टाइप करना है। आपका 5 दिन बचे एग्जाम के लिए, तो इस कंटेंट को आपको बार बार टाइप करना है। इतना मैं भरोसा दिला सकता हूं कि जो भी बच्चा इस ई बुक को परचेज करेगा उसे 100% फायदा होगा, इसकी गारंटी मैं ले सकता हूं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि इसके पेमेंट का मेथड क्या है, कैसे आपको ये ई बुक मिलेगी। अब आप लोग जान लीजिए कि आप इस ई बुक को कैसे ले सकते हैं। उसके लिए जो बातें मैं बता रहा हूं आप लोग ध्यान से देख लीजिए। सबसे पहले मैंने जैसा कि आप सभी से वादा किया था कि इस ई बुक का प्राइस मैं इतना कम रखूंगा जिससे कि हर एक स्टूडेंट इसे परचेज कर सकता है। तो इस ई बुक के लिए जहां पे हमने 60+, अगर ओवरऑल इसे देखा जाए तो 60+ आपके लिए जो है पैसेज हैं, 60+ पैसेज हैं, और इतना कंटेंट आपके लिए बहुत है। अगर इस कंटेंट को आप बार बार टाइप करेंगे तो इससे 100% आपको बेनिफिट मिलेगा। तो इसका जो प्राइस है वो हमने मिनिमम से मिनिमम रखा है ताकि हर एक बच्चा इसे परचेज कर सके। तो इसके लिए आपको सिर्फ 50 रुपए देने, इस ई बुक के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ 50 रुपए देने हैं। ये 50 रुपए आप कैसे दे सकते हैं, क्या तरीका है वो समझ लीजिए आप लोग। ये UPI ID दी हुई है आपको,
इस UPI ID यानी कि 6307185699 इस UPI ID पे आपको 50 रुपये का पेमेंट करना है और इसका स्क्रीनशॉट लेना है। ये जो पेमेंट आप करेंगे इस ID पे, इसका आपको स्क्रीनशॉट लेना है और इसे इस नंबर पे, ये जो नंबर दिया हुआ है 6307185699, इस पे सिर्फ मैसेज करना है। ये जो स्क्रीनशॉट आप लेंगे जो पेमेंट का, उसको आपको इस पे व्हाट्सएप करना है। सिर्फ आपको व्हाट्सएप करना है क्योंकि कॉल इस पे नहीं उठेगी, सिर्फ आपको मैसेज करना है। जैसे ही आप ये स्क्रीनशॉट भेजेंगे वैसे ही आपकी PDF जो है वो आपको दे दी जाएगी। तो उम्मीद है कि सारा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, इस ई-बुक के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ 50 रुपये चार्ज देने हैं। कैसे आप दे सकते हैं, ये UPI ID दी हुई है, इस पे आपको 50 रुपये का पेमेंट करना है, उसका स्क्रीनशॉट लेना है और उसे इस नंबर पे व्हाट्सएप पे भेजना है। ठीक है, जैसे ही आपका मैसेज आएगा वैसे ही आपको आपकी PDF दे दी जाएगी। तो उम्मीद है कि सारा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। फिर से एक बार मैं आप सभी स्टूडेंट से वादा करता हूँ कि इससे आपको 100% बेनिफिट होगा, क्योंकि इतनी जो मैंने मेहनत की है, अब मैंने ऐसे ही इस ई-बुक को नहीं लॉन्च किया है, मैंने इस पे ढेर सारी मेहनत की हुई है, उसके बाद ही मैं आपको दे रहा हूँ। तो मैं 100% कह सकता हूँ कि इससे आपको बेनिफिट होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस ई-बुक को परचेज करें, इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। उम्मीद है कि सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। तो जल्द से जल्द आप सभी स्टूडेंट इस ई-बुक को परचेज कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के बीच में ये वीडियो पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट हमारे साथ कनेक्ट हो सके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को इसका फ़ायदा मिल सके। और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करिए।